जब अंधेरा हो जंगल में शेरखान घुमता है उसके हुरानिक की दाहड़ो भी जुमता है यह है e जांगोबोग, यही है जांगोबोग फागीरह और बलूज अपने करदब दिखा यह है जांगोबोग, यही है जांगोबोग यही तो प्रकृती की खुब्जूरती है मोगली हर जरूरी चीज का इंतर्जाम होता है जंगल के पेड़ों से खाना मिलता है नदियों से पानी और बख बख बन करो दोनों दिखाई नहीं देता मैं यहां लेसन दे रहा हूं अच्छा मुझे लगा मुगली को पका रहा हूं खबरगार जो मुझसे बत्तमीजी की तो ओ चलो माफी मांग लेते हैं बलू बहुत जोर से लग गई क्या थोड़ा पानी पीलो बलू वहा क्या था यह ताज मतलब मैं राजा हूं अरे हां इस जंगल का राजा मैं यह बात कैसे भूल सकता हूं बलू अभी बंदर ओरे तुम्हें खोपड़ी पर मालू नहीं राजा जी कहकर बात करो अब तो तुम कहोगे मुझे राजगद्र भी चाहिए अरे वो तो पहले से ही है ना नहीं तो मेरे साथ आओ मैं दिखाता हूं मेरे पीछे आओ इसका दिमाग फिर गया है मोगली मैं इसके पागलपन में शामिल नहीं होने वारा टेंशन मतलो जल्दी अपने बलू जी होश में आ जाएंगे तब तक हम भी थोड़े मजे ले लेते हैं हां तो राजा जी पीशे आपकी शाही राजगद्दी बहुत सुन्दर बलू बुढ़ा पे मैं ऐसा मजाग जश्टा नहीं है सुनो राजा जी को भूख लगी है मेरे लिए फल लेकर आओ और शहद भी राजा के लिए काम करो और जिंदगी भर के लिए खुश रहो बलू का ये पागलपन अब मेरी बर्दाश्ट से बहार हो रहा है मेरा थोड़ा तो साथ दोना बगीरा बलू अभी होश में नहीं है अगर हमने उसकी बात नहीं मानी तो वह और घुस्सा हो सकता है लीजे राजा जी मैं आपके लिए लाया हूँ जंगल का सबसे स्वादिष्ट भोजन भाब के लिए बिल्कुल ताजा फल है राजा जी अब वक्त है मेरी प्यारी जंता से मिलने का मंत्रियों मेरे पीछे आओ यह है मेरी उड़ने वाली जंता समझ गया यह हमें अपना शहद देकर राजा जी को खुश करना चाहती है वावा क्या बात है यह तो हमारे गले मिलना चाहती है लगता है राज घराने से आये लोगों का स्वागत करने को तयार अब यहां से आगे बढ़ते हैं राजा जी मुझे छोड़ दे वरना पापा से शिकायत करूंगा मेरे बेटे के साथ क्या कर रहे हो नीचे रखो से यहां से आगे बढ़ते हैं राजा जी और बलू तो अपने आप ही राजा बन बैठा है और मोगली और बगीरा उसके चमचे बने फिर रहे है बड़ी अजीब बात है क्यों और क्या तो मुझे एक हड़ी मिल सकती है शेर खान अभी नहीं पहले हमें हालात का फाइदा उठाना होगा जाओ और खबर लेकर आओ बलू का हम कब तक मुसिबत से बचाते रहेंगे हमें कुछ तो करना ही होगा लेकिन क्या क्यों ना हम उसे सच मुझ टराए इतना कि उसके पसी ने छूट जाए और उस सदमे से वो दोबारा पहले जैसा बलू बन जाए ठीक है पर बलू को इतना डर किससे लगेगा शेर ख रहेंगे उसके राजा बनने से शीर खान बहुत घुस्से में है और वो बलू को जंग के लिए चुनाथी देना चाहता है हां मौक की जंग और तेख लेना बलू के इससे जटका लगना ही लगना है और फिर से नॉमल हो जाएगा वो बलू से कहेंगे कि तुम उससे लड़ना चाहते हो प्लान तो बहुत अच्छा है क्यों ना इससे सच करते मैं उससे चुनाथी देने जाओंगा एक बार उसका सफाया हो जाए तो मेरा शिकार इंसानी बच्चा असानी से हाथ आ सकता है ओ तुमने क्या दिमाग पाया है शेर खान बड़े शातिर हो शेतानों के दादा बलू को मेरी और से चुनाथी दे दो देखते हैं कौन है जंगल का असली राजा और शेर खान ने तुमें चुनाथी दी है मौत की जंकी और नहीं तो क्या शेर खान ने कहा सुबह होते ही उस पहाड़ी के ऊपर मिलना क्या वो कह रहा था कि इस धोंगी राजा को सबक सिखाना जरूरी है मैं कुल धोंगी नहीं हूँ मैं जंगल का राजा हूँ और वो मेरी गद्धी छीनना चाहता है कह दो उसे मैं कल सुबह उसे जरूर मिलूंगा यह तो और बड़ी मुझीबत हो गई कुछ ना कुछ तो सोचना ही होगा इंसानी बच्चे तुम यहां कैसे मैं खुद को तुम्हें सौपने आया हूँ अगर तुम बलू से लड़ाय हारने का नाटक करोगी तो तुम बदले में मुझे खा सकते हो यह भी खूब कहा तुमने मुझे मन्जूर है पर अपने वादे से मुकरना नहीं तुम चाहते हो मैं वहां अंदर जाओ जब तक मैं वापस नहीं आ जाता पहली बार तुने अपनी मर्जी से कुछ किया वो भी बढ़िया शेर खान पर कभी भरोसा मत करना इंसानी बच्चे पहले मैं तेरे दोस्त बलू को मारूंगा फिर आकर तुझे चट करूंगा समझ में नहीं आ रहा यह मोगली कहां चला गया सुनिये राजा जी क्या आप पक्का अशेर खान से लड़ना चाहेंगे हम एक राजा है और अपने वचन से पीछे नहीं हटते हैं हो तू आ गया नकली राजा आजा मैदान में हम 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 राजा तो बड़ा कमजोर लग रहा है रुक जाओ रुक जाओ पर क्यों मोगली वो वो पहले उसे भी आने दो उसकी फिक्र छोड़ो उसे मैंने महफूज जगे रख्ख रख़ बार… बार… तैयार हो जाओ अपनी प्रजा को अलविदा कहने राजा जी आज तुने बड़ी खलती कर दी इंसानी बच्चे इसकी कीमत तो तुझे चुकानी ही होगी मेरा सेर अरे ये क्या हो रहा है पर हम शेरखान से लड़ क्यों रहे थे अरे वा वा तो तुम फिर से पहले वाले बलू बन गए पहले वाला तुम खुद को जंगल का राजा मान रहे थे बलू सिर पे देखो वैसे एक बात कहनी पड़ेगी राजा बनना उतना मजेदार नहीं जितना सोचा था शेरखान मेरे लिए तुम एक भी हड़ी नहीं लाएं नहीं तू तो सिर्फ जंगल का कीड़ा है और मैं हूँ इस जंगल का शहंशा यह है जंगल बूग यही है जंगल बूग यही है जंगल बूग पागीरा और बलू अपने कर्दब देखाए यह है जंगल बूग यही है जंगल बूग यही है जंगल बूग झाल